Good morning, children. Welcome to class 1, Computers. Children, this is our computer book, IT Planet, My Bits and Bytes, Computer Series 1. Children, in our previous video, we were doing chapter 6 of this book, that is keyboard. So children, we had done some part of that book, that chapter. Today we are going to read further. Before that, we will revise what we did in our previous video. So children, let us start. So children, this is our chapter, chapter 6, the keyboard. Let us revise what we did yesterday. So children, in this chapter, till now we have covered keyboard. The first topic, that is keyboard. Yesterday we studied all about keyboards. Today we are going to read alphabet keys, number keys and special keys. Even though we have discussed about all this, but today we are going to read in detail. So bachcho, कल हमने ये पार्ट शुरू किया था या चैप्टर शुरू किया था, दैट इज़ द चैप्टर इज कीबोर्ड चैप्टर 6, और हमने कल कीबोर्ड के बारे में पढ़ा था. एंड टुडे आज हम पढ़ने जा रहे हैं अल्फ़ाबेट कीज़, नंबर कीज़ एंड स्पेशल कीज़. कल भी हमने इनके बारे में पढ़ा था, लेकिन आज हम इनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे. तो उससे पहले एक बार हमने जो कल पढ़ा था उसे रिवाइज कर लेते हैं. तो चिल्ड्रन, यस्टरडे वी स्टडीड, हे किड्स, After turning on the computer, you would like to work on it. अगर आप कंप्यूटर ऑन करना जानते हैं, आपने कंप्यूटर ऑन कर लिया है, तो उसके बाद द नेक्स्ट स्टेप इज यू विल वुड लाइक टू डू समथिंग ऑन द कंप्यूटर. सो टू वर्क ऑन द कंप्यूटर यू मस्ट नो ऑल अबाउट द कीबोर्ड्स. सो चिल्ड्रन, एज वी नो, इफ़ यू वॉन्ट टू वर्क ऑन द कंप्यूटर यू हैव टू टाइप द वर्ड्स और लेटर्स और द नंबर्स विद द keyboard, from the keyboard. So for that you have to know everything about the keyboard. So in this chapter we are going to read about the keyboard. So let us see. Here is our keyboard, children. We have a colorful keyboard on your screen. We can see red buttons in a row, red buttons arranged in a row, and these red buttons are 10 in number. These red buttons are 10 in number. So these are called number keys. And below this, there are blue colored, or you can say purple colored buttons. These are called alphabet keys. And there are some green keys. These are called special keys. And above the number keys, we have set of 12 keys. These are called function keys. So yesterday we have studied about all these keys, and in class 1 you should know about these things which I have circled and discussed just now. So children, let us move further. Here is the keyboard, our today's topic, that is keyboard. As you use pencils for writing in your notebook, children, similarly we use keyboard for writing in the computer. We can write using the keyboard in a computer, and these keyboards are used for typing. How can you write on a computer? By typing the numbers, letters or whatever signs or symbols you need. So children, here is our keyboard. Here you can see clearly at the top you have a row of कीज़. सो चिल्ड्रन, दी स्मॉल बटन्स, ये जो छोटे छोटे बटन्स हैं, इनको हम कहते हैं कीज़. इन छोटे छोटे बटन्स को हम कीज़ कहते हैं, और सारा कुछ हम इन कीज़ से ही करते हैं. जो भी हमको कंप्यूटर में फीड करना है या इंस्ट्रक्शंस देना है, ये सब हम इन्हीं कीज़ से ही करते हैं. सो दैट इज़ वाई दिस इज़ द फर्स्ट मोस्ट थिंग इन द कंप्यूटर विच वी शुड नो. सिर्फ कंप्यूटर ऑन करके नहीं होगा, अगर हमें कीबोर्ड के बारे में नहीं मालूम है तो वी वोंट बी एबल टू डू एनी वर्क ऑन द कंप्यूटर. तो बच्चों, अगर आपको कीबोर्ड के बारे में नहीं पता है तो आप कोई भी काम कंप्यूटर पे नहीं कर सकते. इसलिए कीबोर्ड के बारे में जानना सबसे पहले ज़रूरी है. तो ये जो मैंने रेड कलर से सर्कल किया है, ये हैं फंक्शन कीज़. तो वी डोंट हैव दीज कीज़ इन डिटेल. आपको इन कीज़ को डिटेल में नहीं पढ़ना है, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए कि कौन सी कीज़ कहाँ हैं. तो ये जो सबसे ऊपर रोज है, यू कैन सी F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12. दीज आर द फंक्शन, और द फंक्शन मीन्स टास्क, काम, फंक्शन कीज़. और हर एक की का कोई ना कोई फंक्शन होता है. फिर इसके बाद हमारे पास नीचे सेट ऑफ कीज़ हैं,
Among these, the first row is for numbers. यहाँ पे numbers लिखे हैं. एक तो 1 to 9 number है, उसके बाद +1 0, इनको लेकर के हमारे पास 10 numbers हैं. और इन numbers के number keys को हम बोलते हैं, इन कीज़ को हम नंबर कीज़ बोलते हैं. इफ़ यू वॉन्ट टू टाइप नंबर्स ऑन योर कंप्यूटर, यू विल प्रेस दीज बटन्स. नाउ बिलो दिस चिल्ड्रन वी हैव 3 rows, हमारे पास 3 rows है. ये रो है अल्फ़ाबेट की का. अल्फ़ाबेट की में सारे आ जाते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स और इंग्लिश लेटर्स जो कि हमारे इंग्लिश अल्फ़ाबेट में होते हैं. और इंग्लिश में कुछ भी लिखना है तो हमको इन सारे लेटर्स की ज़रूरत पड़ती है. तो ये सारे लेटर्स हैं जिससे आप अपना नाम लिख सकते हैं, आप कोई लेटर लिख सकते हैं, आप कोई डॉक्यूमेंट बना सकते हैं. डॉक्यूमेंट मीन्स रिटन टेक्स्ट का बना सकते हैं. और उसके बाद आपको जो भी किसी भी तरह का काम करना है और आपको इंग्लिश में लिखना है तो यू कैन राइट थ्रू दीज अल्फ़ाबेट कीज़. उसके बाद हमारे पास कुछ कीज़ हैं विच हेल्प अस इन डूइंग राइटिंग और टाइपिंग ऑन द कंप्यूटर. फॉर एग्जाम्पल इफ़ यू वॉन्ट टू गो टू द नेक्स्ट स्लाइड यू कैन यूज़ दीज एंटर कीज़. इफ़ यू वॉन्ट टू डिलीट अ कैरेक्टर टूवर्ड्स द लेफ्ट यू नीड दिस backspace की. then this is shift. अगर आपके number की पे आप देख सकते हो you have two symbols, one is number another is symbol. पहले तो number 1, 2, 3 है, उसके ऊपर symbols भी है. अगर आप symbol को use करना चाहते हो तो you have to press key along with the symbol, then only you can type the symbols on the computer. after that children control key है. कंट्रोल की प्लस हम s दबाएंगे तो सेव हो जाएगा. कंट्रोल के साथ सी दबाएंगे तो कॉपी हो जाएगा. तो ये सारी चीज़ें हम कर सकते हैं. जो भी फीचर्स हमको यूज़ करने हैं वाइल टाइपिंग वी हैव टू यूज़ दीज कीज़. आफ्टर दैट चिल्ड्रन अगर आपको कैपिटल और स्मॉल लिखना है तो यू नीड टू यूज़ दिस कैप्स लॉक की. सो दीज आर द कीज़ विच यू आर गोइंग टू रीड अबाउट इन दिस चैप्टर. आपको बहुत ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है लेकिन आपके क्लास में ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है. एक तो नंबर कीज़, दूसरा अल्फ़ाबेट कीज़ और सिंबल कीज़, स्पेशल कीज. सो लेट अस रीड अबाउट दीज कीज इन डिटेल. तो यहाँ पे जैसा कि मैंने बोला कीबोर्ड इज़ वन ऑफ द मेन पार्ट ऑफ द कंप्यूटर. जैसा कि मैंने कल भी आपको बताया था कि वी हैव ऑलरेडी स्टडीड अबाउट डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर. देर आर 4 मेन पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर. वन इज कीबोर्ड, देन मॉनिटर, देन CPU एंड देन माउस. दीज आर द 4 इम्पॉर्टेंट पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर एंड कीबोर्ड इज़ वन ऑफ देम. सो दैट इज़ वाई वी कैन से कीबोर्ड इज़ वन ऑफ द मेन पार्ट ऑफ द कंप्यूटर विच इज़ यूज टू टाइप ऑन इट. विदाउट कीबोर्ड वी कैन नॉट परफॉर्म इवन अ सिंगल वर्क ऑन द कंप्यूटर. देन चिल्ड्रन इट हैज़ मेनी बटन्स. एज आई टोल्ड यू स्मॉल बटन्स ऑन द कीबोर्ड आर कॉल्ड कीज. जो छोटे छोटे बटन कीबोर्ड पर होते हैं उनको हम कीज बोलते हैं. एंड वी हैव 101 to 105 कीज ऑन द कीबोर्ड डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ कीबोर्ड. हमारे पास 107 यानी 101 to 105 कीज कीबोर्ड पे हो सकते हैं. आफ्टर दैट द कीज ऑन द कीबोर्ड आर मेनली डिवाइडेड इनटू 4 पार्ट्स. और ये जो हमारे कीज होते हैं कीबोर्ड पे 4 पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं. फर्स्ट होता है अल्फ़ाबेट की. सबसे पहला जो होता है वी कॉल इट एज अल्फ़ाबेट कीज. दीज अल्फ़ाबेट कीज आर A to Z स्मॉल लेटर्स और A to Z कैपिटल लेटर. चिल्ड्रन वी डोंट हैव सेपरेट कीज फॉर स्मॉल लेटर एंड कैपिटल लेटर्स, बट वेन वी कैन यूज बोथ बाई प्रेसिंग ऑन द कैप्स लॉक. हम कैपिटल भी लिख सकते हैं और स्मॉल भी लिख सकते हैं. उन्हीं बटन से सिर्फ हमको कैप्स लॉक प्रेस करना होगा. देन वी हैव नंबर कीज. नंबर कीज में हमारे पास 10 कीज होते हैं स्टार्टिंग फ्रॉम 1 to 9 and 0. इनको लेके 10 कीज होते हैं और इन 10 नंबर्स को लेके वी कैन मेक विच एवर नंबर आफ्टर 9 यू वांट टू राइट. जो भी नंबर हमको 9 के बाद कितना भी बड़ा से बड़ा नंबर हमको लिखना है 9 के बाद तो हम इन 10 नंबर्स को यूज़ करके लिख सकते हैं. देन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द कीबोर्ड इज स्पेशल कीज. स्पेशल कीज हेल्प अस इन डूइंग एनी वर्क ऑन द कंप्यूटर. दीज आर द फीचर्स विच हेल्प अस डूइंग द राइटिंग और डूइंग एनी अदर टास्क ऑन द कंप्यूटर. देन फंक्शन कीज आर ऑल्सो सेट ऑफ
keys which help us in doing any function, task on the computer. So children, this is all about the keyboard, but we will be reading about each and every property or type of keys found on the computer in detail. So let us do that. So this much we had done yesterday. Now we are going to move further in the chapter. So here we have keys. As you can see children, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, हमारे बोर्ड पे एक बड़ा सा कीबोर्ड है. और कीबोर्ड पे हमको क्या दिखाई दे रहा है, कीबोर्ड पे हमको सबसे ऊपर डार्क पिंक कलर की जो लाइट्स कीज दिखाई दे रहे हैं, दीज आर कॉल्ड फंक्शन कीज. जैसा कि मैंने बोला, दीज आर डिवाइडेड इनटू फोर, ये फोर पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं. ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास सबसे ऊपर जो है वो है फंक्शन कीज. इनको हम फंक्शन कीज कहते हैं. जस्ट नाउ आई टोल्ड यू दीज आर द फंक्शन keys, and each key F1 to F12, these are 12 in number and they have one or the other function. हर एक का कुछ ना कुछ function होता है. And before this we have a number key, and below these we have this number keys. जैसा कि मैंने बताया, we have 1 to 9 plus 0, और इन नंबर को मिला के हम बड़े से बड़ा और छोटे से छोटा नंबर लिख सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं wherever it is needed. After that children, we have alphabet key. ये जो येलो कलर से जितने भी कीज़ हैं, ये सब अल्फ़ाबेट कीज़ हैं. उसके अलावा जितना हमको पढ़ना है वो है दीज टू, दिस स्पेस बार एंड कैप्स लॉक. आपके सिलेबस में इतना है. एंड दीज कीज़ आर कॉल्ड स्पेशल कीज़. स्पेशल कीज़ जो हमारे वर्किंग को कंप्यूटर पे आसान बनाते हैं. अगर हमको कुछ डिलीट करना है, हमको कैपिटल में लिखना है, स्मॉल में लिखना है, स्पेस देना है, और हमको नेक्स्ट लाइन में जाना है, तो दीज स्पेशल कीज़ विल हेल्प अस. सो चिल्ड्रन, दिस इज़ द कीबोर्ड विच वी यूज टू राइट ऑन द कंप्यूटर. सो नाउ यू मस्ट हैव अंडरस्टूड how important these keyboards are. Without the keyboard you cannot enter anything, or you cannot perform any function on the computer or any task on the computer. So let us read about these in detail. Now next hamare paas niche kuch aur keys hain. जैसे कि आई हैव टोल्ड यू जस्ट नाउ, यहाँ पे एक और एंटर की है. एज आई हैव टोल्ड यू, हमारे पास कीबोर्ड पे दो एंटर की होते हैं. एक हमारे पास लेफ्ट राइट हैंड साइड में होता है, ये राइट हैंड साइड में है जहाँ पे इसको हम नंबर कीपैड बोलते हैं. ये आपके सिलेबस में नहीं है, बट यू शुड नो कि नंबर्स भी हमारे पास दो जगह होते हैं. यहाँ पे ये नंबर कीज़ हो गए, इसको हम नंबर कीपैड बोलते हैं. और नंबर कीपैड पे भी एक हमारे पास एंटर की होता है. एंटर की का मतलब होता है अगर हमको नेक्स्ट लाइन में जाना है तो हम एंटर की दबाते हैं. और फिर सिमिलरली यहाँ पे भी एक एंटर की हमारे पास है. ठीक है, तो हमारे पास कीबोर्ड में दो एंटर कीज़ होते हैं. और ये तो हमने बता ही दिया, येलो कलर वन द नंबर द कीज़ shown with the yellow color is alphabet keys. उसके बाद this is the longest key on your keyboard, this is called space bar key. हम इसको space bar key बोलते हैं. उसके बाद this also I have told you, this is caps lock key which is used for writing either small letter or capital letter. The letters are same, but if you press caps lock, अगर आप caps lock दबाओगे first time तो वो capital में लिखेगा, second time दबाओगे तो letters will be written in the small letter. So this is our keyboard. Let us see what is there next. Now children, now you will learn about these keys in detail. अभी तो हमने short में पढ़ा, अब इनके बारे में हम detail में पढ़ेंगे. There are 26 letter alphabet keys marked on a keyboard with the letter A to Z. These keys help to type words and sentences. So children, as we know कि alphabet key क्या होता है. Alphabet कीज़ जैसे कि इंग्लिश लैंग्वेज में हमारे पास 26 अल्फ़ाबेट की अल्फ़ाबेट होते हैं, लेटर्स होते हैं. तो यही अल्फ़ाबेट्स हमारे कीबोर्ड में भी होते हैं, इसलिए हम इसको अल्फ़ाबेट की बोलते हैं. उसके बाद मार्क्ड ऑन द कीबोर्ड विद द लेटर ए टू जेड, इट स्टार्ट्स फ्रॉम ए एंड एंड्स विद जेड एंड टोटल नंबर इज 26. These keys help to type words or sentences. अगर हमें word लिखना है तो भी these are helpful, and if you want to write the sentences then also these are used for writing sentences. The keyboard does not have keys in an alphabetical order. As we know children, the order is A to Z, but these keys are not arranged in alphabetical order. ये at random लिखे हुए हैं और इनमें से कोई भी letter
अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में नहीं है। जैसे कि हम देख सकते हैं, अगर अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर होता तो ए टू जेड होता, लेकिन हमारे पास सबसे पहले वी हैव क्यू डब्ल्यू ई आर टी वाई यू आई ओ पी ए एस डी एफ जी एच जे के एल जेड एक्स सी वी बी एन एम। सो इनका कोई सीक्वेंस नहीं है, ये बीच में सम मे बी सीन इन द सीक्वेंस बट दे आर अरेंज्ड एट रैंडम। तो दीज आर द अल्फ़ाबेट कीज। सो वी हैव 26 अल्फ़ाबेट कीज स्टार्टिंग फ्रॉम ए टू जेड बट दे आर नॉट अरेंज्ड इन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर का मतलब होता है इंग्लिश अल्फ़ाबेट में जिस ऑर्डर में ये आते हैं, ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी, उस ऑर्डर में ये अरेंज नहीं है। एट रैंडम दीज आर अरेंज्ड। सो दीज आर द अल्फ़ाबेट कीज विच आर यूज फॉर टाइपिंग वर्ड्स और सेंटेंसेज। नाउ चिल्ड्रन, नंबर कीज। एज आई हैव टोल्ड यू देर आर 10 नंबर कीज स्टार्टिंग फ्रॉम 1 to 9 एंड 0, and these number keys are used for doing any type of calculation. You can see here children, 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और इसके साथ कुछ symbols भी हैं। सो इफ़ यू वॉन्ट टू यूज़ सिम्बल्स यू हैव टू यूज़ शिफ्ट। अगर आपको एट द रेट, एक्सक्लेमेटरी, परसेंटेज, ये सारे सिम्बल्स जो कि नंबर्स के ऊपर दिए गए हैं, इनको यूज़ करना है, तो यू हैव टू प्रेस शिफ्ट की प्लस दी सिम्बल्स, देन इट विल बी शोन ऑन द मॉनिटर। सो दीज आर द नंबर कीज। दीज कीज आर यूज टू टाइप नंबर्स, count tables, do sums, etc. So children, these numbers can be used for typing numbers, count tables and sums, etc. So as I told you, these are the number keys. These are 10 in number. They start from 1 to 9 and 0. And these numbers are used for writing numbers, counting tables and doing sums. Now children, after that we had some special keys. Children, these special keys are used for for typing, while typing, when we need to do something, like if you want to change the line and if you want to return to the same line. So these number key, these special keys are used, and as we know, among these special keys, the enter key is the first one. So first let us discuss about the enter keys. सबसे पहले enter keys enter key is used to move the cursor to next line while typing. अगर हम लिख रहे हैं तो ये जो enter key होती है जिस line पे है उसके next line में if you want to go तो हम enter key दबाते हैं। फिर enter key is also called return key. Just now I told you कि वापस हमें आना है कहीं पे, तब भी हम उसको रिटर्न की प्रेस करते हैं। तो दीज आर टू इन नंबर। एज आई टोल्ड यू कि दीज आर प्रेजेंट टू टाइम्स ऑन अ कीबोर्ड, मतलब टू एट टू प्लेसेस ऑन द कीबोर्ड। वंस विद द नंबर पैड जो कि राइट हैंड साइड में होता है हमारे, वहाँ पे पड़े प्रेजेंट होते हैं, एंड अनदर वन इज प्रेजेंट वेयर अल्फ़ाबेट एंड नंबर कीज आर प्रेजेंट। बिसाइड दीज अल्फ़ाबेट कीज दीज कैन बी फाउंड। तो द बिगर स्विच दिस वन वी कैन से, ये जो ये वाला होता है जो एल शेप में होता है, ये हमारे अल्फ़ाबेट्स के बगल में होते हैं, और ये जो छोटा वाला होता है और सिर्फ रेक्टेंगुलर होता है, ये हमारे नंबर कीपैड के साथ मिलते हैं। तो हमारा जो ये एंटर की है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट डज अ इम्पॉर्टेंट, इट प्लेज़ अ इम्पॉर्टेंट रोल इन वाइल राइटिंग। जब हम लिखते हैं, लिखने का मतलब है टाइपिंग, सेइंग अगेन एंड अगेन, लिखने का मतलब होता है टाइपिंग। जो हम कंप्यूटर पर टाइपिंग करने का काम करते हैं वो हम उसे हम लिखने का काम करते हैं उसे हम टाइपिंग कहते हैं, ठीक है। और ये जो एंटर की होती है, जब भी हम लिख रहे होते हैं, एक लाइन ख़त्म हो गई, हमको दूसरे की लाइन में आना है, तो हम हमेशा एंटर दबाते हैं। और फिर हमको कहीं वापस रिटर्न करना है, मतलब कुछ किसी पेज से दूसरे पेज पे भी रिटर्न करना है, दैट टाइम ऑल्सो वी यूज़ दिस एंटर की। दैट इज़ वाई इट इज़ ऑल्सो नोन एज रिटर्न की। इस वजह से हम इसको रिटर्न की भी बोलते हैं, ठीक है। और उसके अलावा ये जो एंटर की होते हैं, दीज आर
फाउंड एट टू प्लेसेस ऑन द कीबोर्ड. एक तो नंबर कीज के साथ हमारे साथ होते हैं, ये वाले नंबर की इसके नीचे, और वी कैन से बिसाइड अल्फ़ाबेट की, अल्फ़ाबेट की के बगल में होते हैं. और उसके बाद ये वाला जो होता है, दिस इज़ फाउंड विद द नंबर की पैड जिसको हम बोलते हैं, उसके साथ होता है. और हमारे पास इस तरह से दो एंटर कीज हो गए. ठीक है बच्चों, हमारे पास दो एंटर की होती है. एंटर की का मतलब होता है कि हमको दूसरी लाइन में आना है तो हम इसको प्रेस करते हैं, या वापस किसी और जगह से हमको रिटर्न करना होता है, देन ऑल्सो वी यूज, एंड दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड रिटर्न की. सो दीज आर द यूजेस ऑफ नंबर एंटर की. वॉट इज़ अ कर्सर? कर्सर क्या होता है? कर्सर इज़ अ स्मॉल पॉइंट ऑन द स्क्रीन विच कीप्स ऑन ब्लिंकिंग. तो लेट अस सी व्हाट इज दिस कर्सर. अ कर्सर इज अ स्मॉल ब्लिंकिंग लाइन ऑन द स्क्रीन. इस तरह का छोटा सा ब्लिंकिंग लाइन होता है जिस जो कि हम हमेशा स्क्रीन पे देख सकते हैं. अगर हम एक्टिव मोड में हैं, कोई काम कर रहे हैं, तो इस तरह से जो लाइन दिखती है इसको हम कर्सर बोलते हैं, और ये हमेशा ब्लिंक कर रहा होता है ताकि वो हमारा ध्यान अट्रैक्ट करता है. वो हमको हम ब्लिंक करने की वजह से हमारा ध्यान उसके ऊपर जाता है, एंड वी आर एबल टू स्पॉट कि वेयर वर वी राइटिंग, हम कहाँ लिख रहे थे या हम कहाँ पर थे. दैट इज़ वाई दिस इज़ कॉल्ड ब्लिंकिंग लाइन. अ कर्सर इज़ अ स्मॉल ब्लिंकिंग लाइन ऑन द स्क्रीन. A cursor is a, what is a cursor? A cursor is a small blinking line on the screen. Now, this is another special key. उसके बाद यहाँ पर क्या है? Another special key, that is space bar. ये जो space bar होता है, the important thing about is this is key. This is the longest key on the keyboard. ये सबसे बड़ा key होता है keyboard के ऊपर, and it is used to give a blank space to write of a word. उसको अगर किसी भी word के right side में हमें blank space देना है तो हम इस key को use करते हैं. तो this is the space bar, and this is the longest key on your keyboard, and this space bar is used to give space towards the right of any word. किसी भी word के right में अगर हमको space देना है तो हम इस space bar को use करते हैं for giving a space towards the right of a word. Suppose children, you can see here, if you want to write a sentence, I love my country, I love my country. So you will write in this way, I space love space my space country. तो ये जितना भी space दिया हुआ है तो I के बाद हम क्या press करेंगे? Space bar press करेंगे. Love के बाद हम space bar press करेंगे. My के बाद space bar press करेंगे, और उसके बाद country लिखेंगे. तो इस तरह से we will have one space after each word. So this is how we can use this space bar. After that children, you can see in your screen, without using a space bar, it will look like this. अगर आप space bar नहीं use करोगे I love my country लिखते time, तो ये कुछ ऐसा दिखेगा. Does it look good? No. There should be a space between two words. दो words के बीच में space होना चाहिए. So you will use space bar for giving space between the two words. Now, type the sentence using the space bar. अब हम जब space bar दे करके हम sentence को लिखेंगे तो ये जो block बना हुआ है pink color का block, इसका मतलब है space. हम यहाँ space दे रहे हैं space bar को press करके, फिर love लिखेंगे, फिर space देंगे, फिर my लिखेंगे, फिर space देंगे, फिर country लिखेंगे. So this is how we will write after giving a space. So this is the use of space bar key. Now, first type I, then press space bar. The same thing what is given through the figure, here it is given by writing. तो यहाँ पर लिख के दिया हुआ है कि हम कैसे use करेंगे space bar को. First type I, then press space bar, type love, again press the space bar, then type my, and then again press the space bar, then type country. In this way, we shall be able to type the complete sentence with proper space. This is how you can use the space bar for writing I
लव माई कंट्री। तो इस तरह से इन चार शब्दों को लिखने के लिए एक लाइन में हम स्पेस बार का यूज़ कर सकते हैं। नाउ चिल्ड्रन, नेक्स्ट एंड वेरी इम्पॉर्टेंट की इज, स्पेशल की इज कैप्स लॉक की। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर राइटिंग एनीथिंग इन इंग्लिश। इफ़ यू वॉन्ट टू राइट एनीथिंग, इफ़ यू वॉन्ट टू राइट अ टेक्स्ट, यू नीड इट। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। फॉर एग्जाम्पल चिल्ड्रन, कैप्स लॉक इज यूज ऑन ऑफ होता है। एक बार हमने चलाया ऑन हो गया, और एक दूसरी बार हमने प्रेस किया तो ऑफ हो गया, इसलिए हम इसको कहते हैं इज एन ऑन ऑफ की। नाउडेज देयर इज अ, इट कीप्स ऑन, जब ये ऑन होता है तो ये एक लाइट जल रही होती है उसमें, तो इंडिकेट करता है, इंडिकेटर होता है उसके अंदर। इफ़ यू हैव प्रेस्ड इट ऑन तो आपको लाइट उसमें जल रही होगी, तो यू बी एबल टू फाइंड आउट कि अंडरस्टैंड कि इट इज़ ऑन, फिर वो कैपिटल में लिखेगा। एंड इफ़ द कैप्स लॉक की इज़ ऑन, इट विल राइट द लेटर इन द कैपिटल, द टाइप द लेटर विच इज़ टाइप्ड थ्रू द कीबोर्ड विल बी रिटन इन कैपिटल। इफ़ द कैप्स लॉक इज की इज़ ऑफ, स्मॉल लेटर्स आर टाइप, तब आपके जो लेटर्स आप टाइप करोगे वो स्मॉल लेटर टाइप होगा। एंड दिस इज हाउ इट लुक्स, कैप्स लॉक। तो कैप्स लॉक बहुत इंपॉर्टेंट है इफ़ यू आर राइटिंग अ टेक्स्ट इन इंग्लिश। उसके लिए हमें काफ़ी टाइम कैप्स लॉक की ज़रूरत होती है, क्योंकि हमें कोई भी सेंटेंस कैपिटल लेटर से लिखना है, कोई भी नाउन कैपिटल लेटर से लिखना है, तो इन दिस वे वी नीड मैनी टाइम्स दिस कैप्स लॉक। अब स्पेस, बैक स्पेस की चिल्ड्रन, अब बैक स्पेस की जो होता है कि इफ़ यू वॉन्ट टू इरेज अ लेटर टू द लेफ्ट ऑफ द कर्सर, अगर आपका कर्सर यहाँ पे है चिल्ड्रन, अगर आपका जो कर्सर है यहाँ पे है, यहाँ पे, तो आप अगर उसको एक बार प्रेस करेंगे तो क्या डिलीट होगा, ई डिलीट होगा। सेकेंड टाइम प्रेस करेंगे तो ई डिलीट होगा, सेकेंड टाइम एच डिलीट होगा, थर्ड टाइम टी डिलीट होगा। तो वो अपने लेफ्ट की तरफ, वो लेफ्ट की तरफ इरेज करते हुए बढ़ते जाता है, इन दिस डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में वो डिलीट करते हुए आगे बढ़ते जाता है। तो इसीलिए हम इसको बैक स्पेस कहते हैं, क्योंकि वो पीछे से डिलीट करता है किसी भी लेटर को। द लेटर टू द लेफ्ट ऑफ द कर्सर, ये हमारा कर्सर है, दिस इज़ योर कर्सर, एंड ये इस तरफ को जा करके लेटर्स को, एक एक लेटर को एक बार में डिलीट करेगा। सो इफ़ यू वॉन्ट टू डिलीट समथिंग यू यूज़ दिस बैक स्पेस। दिस इज़ द लास्ट की इन द रो ऑफ द नंबर की, ये सबसे आखिरी की होता है नंबर की में, मार्क्ड विथ बैक वर्ड एरो, जिसके पीछे बैकवर्ड एरो बना होता है, ये वाला एरो बना होता है। जिस डायरेक्शन में एरो है इसी डायरेक्शन में ये आगे जा करके लेटर्स को रिमूव करता है या इरेज करता है। देयर आर सम मोर स्पेशल कीज ऑन द कीबोर्ड, फॉर एग्जांपल शिफ्ट है, ऑल्ट है, टैब है, एटसेट्रा, अबाउट विच आई विल टेल यू इन द नेक्स्ट क्लास। सो दीज कीज विल बी रीडिंग अबाउट इन आर नेक्स्ट क्लास। अभी इस क्लास वन में हमारे सिलेबस में ओनली we have only this much, or then we have function key. As I have told you children, there are 12 function keys marked with F1 to F12. मैंने आपको दिखाया भी था, कल भी आपको समझाया था कि हमारे सबसे ऊपर हमारे कीबोर्ड में जो एक रो होती है उसे हम फंक्शन कीज कहते हैं, एंड इन दिस रो वी हैव F1 से F12 तक, मतलब 12 कीज़ होती हैं, एंड दीज कीज़ परफॉर्म डिफरेंट फंक्शन, और हर एक की का कुछ ना कुछ फंक्शन होता है। लेकिन अभी हमको ये सारे फंक्शंस नहीं पढ़ना है, बट हमें सिर्फ इतना पता करना है कि दीज आर द फंक्शन कीज़। फंक्शन कीज़ आर ऑन द टॉप मोस्ट रो ऑफ द कीबोर्ड, रो कीबोर्ड के सबसे ऊपर वाले रो में ये प्रेजेंट होते हैं और पाए जाते हैं। सो दीज आर कॉल्ड, ऑल दीज कीज़ आर कॉल्ड F1 टू F2 as function keys. So children, function keys, we have 12 function keys marked with F1 to F2. F1 से लेकर के F2 तक, F12 तक, means 12 keys होते हैं, और हर एक key का कुछ ना कुछ function होता है या काम होता है जिसे हम task कहते हैं। And these कीज परफॉर्म डिफरेंट फंक्शन, सबका अलग अलग फंक्शन होता है, एंड द फंक्शन कीज आर ऑन द टॉप मोस्ट रो ऑफ द कीबोर्ड। सबसे ऊपर फंक्शन की होता है, उसके बाद नंबर की होता है, उसके बाद अल्फ़ाबेट की होता है, और सबसे ऊपर एज आई टोल्ड यू दीज फंक्शन कीज आर अरेंज्ड, और दे स्टार्ट फ्रॉम F1 टू
टिल एफ 12, दैट मीन्स कि 12 कीज़ होते हैं और हर एक का कुछ ना कुछ फंक्शन होता है. वी विल नॉट रीड मोर अबाउट दीज फंक्शन कीज़ बिकॉज वी डोंट हैव मच मोर देन दिस इन आर सिलेबस. विल बी रीडिंग अबाउट इट इन आर फर्दर हायर क्लासेस. सो चिल्ड्रन, वी हैव स्टडीड ऑल अबाउट the keys. I hope you must have understood that the keyboard is mainly divided into four keys and the small buttons present on the keyboard is called keys, and these keys are divided into four parts. Alphabet keys, as we know, alphabet keys are 26 in numbers and these are found below the number keys. And the next one is alphabet keys are 26 in number, number keys are 10 in number, and these are found just above the alphabet keys. And then these are used for writing numbers, tables and sums. Then we have special keys. In special keys we have enter key, then we have space bar keys. Enter keys are used for coming to the next line or to returning back to what we were doing previously, or space bar keys are used for giving space between two words. And then caps lock keys are used for typing small letters or capital letters. And then backspace key is used for erasing the letter from its left or towards the left. And then we have shift, alt, tab. These are the keys, also special keys, but we are not going to read about these in this class. Function keys are another set of keys which are used for performing several work. बहुत सारे काम को करने के लिए हम इनको use करते हैं. And about these also we are not going to read in detail. So children, this much for today. With this we are going to end the video. We will meet in the next video with the book exercises. Then till then, children, thank you.